फ्रेंड्स, ये वीडियो सब ठीक मेरा था? सेकंड वीडियो। चिट्ठियाँ लिखना तो तुझे याद ही वीडियो नहीं में है। मैं वैसे आज 11 बोलता फरवरी सो है। तुझे याद नहीं है इस तारीख को क्या हुआ था? कैमरा लेको फर्स्ट टाइम देखो ये मकसद क्या था वीडियो करने का। ये पान का बगीचा, इसमें कैसे था, क्या क्या था, अल्लाह की शान क्यों होती और खुदा के नेमत टोना में फिर को तुम बेजार हो गया था। देखो खेड़ा में बैकग्राउंड कैसा था तो मालूम नहीं, जंगला में ऐसा था। अभी क्या है तो ये वीडियो कैसा है कि लाइक करो, कमेंट करो। अभी अच्छा करते हैं नेक्स्ट वीडियो, लॉन्ग वीडियो देखो। अल्लाह की नज़ारे देखो पे, खुदा की नेमत देखो। चलेंगे देखेंगे, चलो कैसे ये देखो। ये क्या जड़ा मालूम के लिए मालूम भी के लिए दिले देखना तेरे देखो। मालूम के लिए ये क्या बगीचा की मालूम कल भी दिले इंशाल्लाह। देखो ये क्या है कि माशाल्लाह खुदा का नज़ारा। मेरा सेकंड वीडियो है, लॉन्ग वीडियो है। देखो अच्छा है। दे झाड़ दिखा दूँ, मालूम करो तुम्हें, कमेंट करो कौन सी साड़ी है। देखो कौन सी साड़ी है, ये कौन सी साड़ी देखिए। देख देख लो बैकग्राउंड कैसा है। फोटो हम कर ले, फोटो हम कर लेने हिंदी ले देखो वहाँ एक दरगाह है, कौन सी दरगाह, हैदर वली दरगाह। और उर्स भी चलता बरस बरस हैदर वली साहब का। अच्छा है। वीडियो पसंद आता लाइक करो, सब्सक्राइब कर लो, क्लिक कर देना तुम्हें हमको।